राहुल भाई जहाँ भी हो मेरी आवाज सुन रहे हो तुरंत मंच पर आ जाए भाई राहुल जी जो हमारे फौजी साहब के बड़े होते हैं राहुल जी। और देखो मास्टर जी हमारे फौजी भाई भी कुछ कह रहे थे जब फौज में थे, पता क्या कह रहे थे? क्या कह रहे थे? अरे ओ मेरी महबूबा महबूबा महबूबा, अरे ओ मेरी महबूबा महबूबा महबूबा, देख जो तू रूठ कर चली जाएगी तेरे जाने से मेरे मरने की खबर आएगी। ओ मेरी महबूबा महबूबा महबूबा, तुझे जाना है वो जा आइए मैं जो उनके परम मित्र हैं साथियां सूबेदार राजकुमार सिंह जो उनके परम मित्र हैं उनको आमंत्रित करता हूं कि वो आए। और भाई राहुल जी और मैं अपने आदरणीय श्रीमान श्री सूबेदार संजू सिंह को आमंत्रित करता हूं कि वो मंच पर अपना स्थान ले लें और जनता के बीच में एक आशीर्वाद ले लें, क्योंकि इन्होंने आपके नाम का आपके गांव का गौरव बनाया है। आप सभी से मेरा निवेदन है कि इन्हें दिल की गहराइयों से आशीर्वाद दें और भगवान से लंबी उम्र की कामना करें कि ईश्वर इनकी और। अरे माला कहाँ है वो? ये रही माला। तो ये तो इनके घर की है दूसरी, और छोटी वाली माला कहाँ है? सुनो वो लड़का कहाँ है? वो गाड़ी में सुनी तो वो माला कहाँ है? वो गाड़ी कहाँ है? अपने छोरा पूजा फोन करके वही तो धरी है मलाई माला है, वो गाड़ी में कमरा में धरी है। अरे कब फोन करी आइए मैं उनके परम मित्र आदरणीय सूबेदार राजकुमार सिंह जी से कहूंगा कि वो अपने मित्र का, क्योंकि दोनों साथी हैं, एक ही साथ रिटायर हुए दोनों साथी हैं, वो भाई साहब से निवेदन है कृपया मंच पर आ जाए, उनका माल्यार्पण कर स्वागत करते हैं। और अगर आइए बहुत बड़ा सहयोग होता है उनकी धर्म पत्नी श्रीमती बबीता देवी, पत्नी का पति के लिए बहुत स्नेह प्रेम होता है। मैं अपनी बहन जी श्रीमती बबीता देवी जी से आग्रह करूंगा, प्रार्थना करूंगा कि वो आए और अपने पति भगवान स्वरूप, क्योंकि पत्नी के लिए है पति ही परमपिता परमात्मा भगवान होता है, वो अपने भगवान का स्वागत करें और अपने दिल की गहराइयों से ये कामना करें है ईश्वर मुझे 7 जन्म तक ऐसा ही पति मिले। आइए आदरणीय श्रीमती बबीता देवी जी। भैया थोड़े से पीछे बोलो, हाथ बैठ भैया सीधे करो।